खांसी दूर करने के उपाय। खांसी बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज से एलर्जी के कारण सकती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज्यादा होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ आसान से उपायों के बारे में बताते हैं। सौंफ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें। तुरंत फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है।